ये पापा भी ना दिन भर पबजी में घुसे पड़े रहते हैं और मुझे नन्ही सी जान को ये दो दो बॉटल पकड़ा दी है। नहीं पकड़ना मुझे, ये जाने और उनकी बॉटल जाने। ये पापा भी ना सारा सामान मुझे ही पकड़ा रहे। एक काम करती हूँ, उसे रख देती हूँ, फिर बैठ के उठा लूंगी। अरे ये तो मेरा हाथ ही नहीं पहुँच रहा है, अब कैसे उठाओ इसे? अरे पापा रुको रुको, अरे ये केला खाकर छिलका किसने फेंका? एक काम करती हूँ, इसे उठाकर वापस घर में फेंक देती हूँ। ये लो तुम्हारा छिलका, और आज के बाद ऐसी गलती करना मत, समझा देती हूँ, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अरे माफ करना,